वसमत जिल्हा परिषद मैदान इथं क्रिकेट खेळाडूंसाठी सराव करण्यासाठी नवीन एक ग्राउंड तयार करण्यात आलं आहे जेणेकरून वसमतचे आणि हिंगोली जिल्ह्यातले खेळाडू आंतरराष्ट्रीय स्तरावर जाऊन खेळावे आणि हिंगोली जिल्ह्याचं नाव त्यांनी मोठं व्हावं मोठं करावं असा या ठिकाणी सूर दिसून आला या उद्देशानं वसमत या ठिकाणी क्रिकेट खेळासाठी सराव ग्राउंड तयार करण्यात आलं आहे या ग्राउंडचं उद्घाटन डॉक्टर मारुती कॅतंवार यांच्या हस्ते करण्यात आलं आहे यह अब्दुल हफीज अब्दुल रहमान तथा शमीम भाई सिद्दीकी आलिम भाई पटाईत आदि सर्व मान्यवर यह उपस्थित होते आज नाइन लेदर बॉल क्रिकेट ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन हमारे माजिद साहब और हमारे हफीज साहब के हाथों से हुआ है और इसमें प्रशिक्षण जो देने वाले हो वो शमीम भाई सिद्दीकी देने वाले हैं इनकी एक खासियत है ये लेदर बॉल की कि इसमें जो प्रैक्टिस है वो लेदर बॉल से होने वाली है अपन जो अभी क्रिकेट खेलते हैं ग्राउंड में वो टेनिस बॉल से कभी कभी खेलते हैं तो लेदर बॉल का ये मकसद है कि इंटरनेशनल गेम में जो बॉल है वो बॉल से अगर आप खेलेंगे तो हमारा जो सपना है कि वसमत या हिंगोली डिस्ट्रिक्ट से एक तो भी प्लेयर हमारा इंटरनेशनल गेम में जाएगा ये हमारा ये उद्देश्य है और वो उद्देश्य से हम हर रोज़ प्रैक्टिस लेंगे छोटे बच्चों से लेके 40 साल या 50 साल उम्र तक यहाँ पे रोज प्रैक्टिस लेने वाले हैं हमारे शमीम सिद्दीकी साहब तो मैं ये आपके तरफ से या वस्मत के तरफ से शमीम साहब शमीम सिद्दीकी साहब को हार्दिक शुभेच्छा देता हूँ कि प्रशिक्षण वो अच्छे से अच्छे प्लेयर बनाए और हमारा वस्मत का नाम पूरे इंडिया में हो जाएगा यही मकसद रख के मैं दो शब्द समाप्त करता हूँ जय हिंद जय महाराज प्रतिनिधि नंदू परदेशी वसमत जिला हिंगोली एन टी न्यूज़ मराठी